हम आंखें बंद किए बिना छींक नहीं सकते। जब भी हम छींकते हैं तो हमारी आंखें अपने आप बंद हो जाती हैं। यह एक स्वाभाविक सुरक्षा तंत्र है जो आंखों को बचाता है। आंखों के माध्यम से स्वास्थ्य का पता चलता है। आंखों के रंग, पुतली के आकार और दृष्टि से डॉक्टर कई बीमारियों का पता लगा सकते हैं, जैसे डायबिटीज और हाई ब्लड प्रेशर। आंखें सचमुच एक चमत्कारिक अंग हैं जो न केवल हमें दुनिया दिखाती हैं, बल्कि हमारी भावनाओं का भी आईना होती हैं। हमारी आंखें अनमोल हैं। आप अपनी आंखों का ख्याल रखें।